नागपूर येथील नक्षलवादी गिरधर व त्यांची पत्नी ललिता यांनी उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस यांच्यासमोर आत्मसमर्पण आज उपमुख्यमंत्री यांनी त्यांचे स्वागत करून त्यांना सन्मानित केलं गिरधर यांच्यावर पंचवीस लाखांचं बक्षीस म्हणून नक्षलवादी असं ओळखलं जात होतं तसेच त्यांची पत्नी देखील ललिता तिच्यावर सोळा लाखांचं बक्षीस ठेवण्यात आलं होतं त्यांची माहिती देणाऱ्यांना परंतु त्यांनी स्वतने आज आपलं आत्मस्मरण केलेलं आहे तर त्यांचं महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस यांनी सन्मान करून त्यांना नवीन जगण्याचा मार्ग मिळाला म्हणून अजून काही देखील यांच्या आदेशाने आपण सर्वांना कारण त्यांच्या मनावर असलेला घात त्यांच्यावर आलेले वाईट विचार अखेर त्यांना भारताचे संविधान देऊन भारतीय नागरिकत्व दर्शन घडवलं आणि त्यांनाच कुठंतरी कळालं की आपण जे केलं होतं ते कृत्त वाईट होतं असं अजून कोणाला आत्मस्मर्पण

एक बहुत बड़ी सफलता पुलिस को और प्रशासन को सरकार को माओवाद के खिलाफ मिली है क्योंकि गढ़चिरोली में माओवाद की रीढ़ की हड्डी जिसको माना जाता था ऐसे गिरधर और उनकी पत्नी ये दोनों माओवादियों ने आज मेरे समक्ष आत्मसमर्पण किया है गिरधर के ऊपर 25 लाख का इनाम था उनकी पत्नी के ऊपर 16 लाख का इनाम था और पूरे तरीके से गढ़चिरोली के माओवादी गतिविधियों के प्रमुख के रूप में उनको देखा जाता था एक बड़ा लंबा अरसा इस माओवाद में उन्होंने यहां पर गुजारा है और मैं ऐसा मानता हूं कि उनके आत्मसमर्पण के कारण माओवाद के रीढ़ की हड्डी को एक प्रकार से तोड़ने का काम हमारी पुलिस ने बहुत सफलता के साथ किया है आज गढ़चिरोली में हम देख सकते हैं कि हमारी जो सी है उसने ये परिस्थिति निर्माण की है कि माओवादियों को या तो आत्मसमर्पण करना पड़ेगा या फिर परिणामों को भुगतना पड़ेगा और पिछले चार सालों में एक भी व्यक्ति गढ़चिरौली से माओवादी इस एक्टिविटी में सम्मिलित नहीं हुआ है अब उनकी कोई भर्ती यहां पर नहीं होती है और विशेष रूप से केवल पुलिसिंग नहीं तो सोशल आउटरीच भी जो सरकार की योजना है उसको भी सुदूर क्षेत्रों में ले जाने का काम ये हमारे पुलिस के माध्यम से हुआ है और हमने भी शासन के तौर पर गढ़चिरौली जिला जिसको महाराष्ट्र का अंतिम छोर माना जाता था अविकसित माना जाता था हमने नजरिया बदला है हमने कहा यह अंतिम छोर नहीं है ये महाराष्ट्र के का पहला जिला है ये महाराष्ट्र की शुरुआत यहाँ से होती है और बहुत बड़े पैमाने पर यहाँ पर हम लोगों ने बदलाव लाने का प्रयास किया है रास्ते हो पुलिया हो कम्युनिकेशन हो इंडस्ट्री हो ये सारी चीजें हम यहां करने का प्रयास कर रहे हैं सब्सक्राइब ना एंड प्रेस द बेल आइकन नेवर मिस एन अपडेट